हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक अनदर वीडियोस। आज बहुत दिनों बाद आप सभी के साथ मैं एक वीडियो शेयर कर रहा हूं और इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा जिन पेशेंट्स को सॉर थ्रोट की प्रॉब्लम हो रही है, यानी गले में खराश की जिनको प्रॉब्लम्स हो रही है, उन पेशेंट्स के लिए एक मेडिसिन मैं शेयर करूंगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो है और छोटा सा वीडियो है। आप सभी जानते होंगे कि अभी ओमिक्रॉन का इफेक्ट एनवायरनमेंट में है और हम सभी के बीच में काफ़ी सारे कोविड के पेशेंट्स भी निकल रहे हैं। तो सोर थ्रोट की काफ़ी समस्याएं पेशेंट्स को हो रही हैं और पेशेंट्स को खांसी की भी प्रॉब्लम हो रही है। रैटलिंग कफ पेशेंट को हो रहा है, रैटलिंग साउंड्स पेशेंट को आ रही है और उस पेशेंट को बहुत ज़्यादा बलगम की प्रॉब्लम हो रही है। इवन उस पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में म्यूकस बाहर भी निकालने की कोशिश करता है पेशेंट, तब भी नहीं निकलता है और पेशेंट को म्यूकस बहुत ज़्यादा चिपचिपा जो बलगम होता है, ऐसा एक पदार्थ हमारे फेफड़ों के अंदर परेशान करता है, हमें गले के अंदर परेशान करता है। तो हम बार बार उसे बाहर खींचने की कोशिश करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो इस तरीके से हम बार बार करते रहते हैं, पूरे दिन भर इवन हम करते रहते हैं और काफ़ी हद तक काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हमें होती है। तो जब हमें सॉर थ्रोट की प्रॉब्लम होती है तो ये ओमिक्रॉन का भी लक्षण है और ये कोविड यानी कोरोना वायरस का जो ओल्ड वेरिएंट था उसका भी लक्षण है। तो काफ़ी सारे ऐसे हैं जो ओल्ड वेरिएंट के पेशेंट्स मिल रहे हैं और काफ़ी सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जो ओमिक्रॉन के पेशेंट्स मिल रहे हैं, नया वेरिएंट जो कि है। और ओमिक्रॉन के काफ़ी सारे सिम्टम्स हैं। अगर आपने नहीं देखा है वीडियो तो आई बटन में आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। ओमिक्रॉन पर हमारा अभी तक कोई भी वीडियो नहीं था, बट एक वीडियो हमने ओमिक्रॉन पर भी बनाया है, उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। ओमिक्रॉन काफ़ी डेडली है, लेकिन जब वो सीरियस कंडीशन में होगा तब जाके काफ़ी सारे हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस वो बनाता है। और अगर कॉमन सिम्टम्स की बात करें तो बहुत से छोटे छोटे सिम्टम्स हैं, आपको सुनने में भी हंसी आएगी कि ये कोविड है यानी ओमिक्रॉन के सिम्टम्स हैं। तो फिलहाल हम बात कर लेते हैं कि अगर किसी पेशेंट को बहुत ज़्यादा कफ हो रहा है, बहुत ज़्यादा उसको गले में खराश हो रही है, तो ऐसी स्थिति में हमें क्या लेना चाहिए। तो देखिए, दो मेडिसिन हमारे बीच हैं। सबसे पहली मेडिसिन है ड्रोसेरा, दूसरी मेडिसिन है हिपरसल्फ। अगर हम ड्रोसेरा की बात करें तो इसका खांसी जो होता है बहुत ज़्यादा पिक्यूलर होता है। अगर पेशेंट को रात के समय में खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है और पेशेंट को आप अभी देखेंगे कि रात में 8-9 बजे के बाद में पेशेंट की जो खांसी होती है वो बढ़ जाती है। तो ऐसी स्थिति में अगर पेशेंट को कोई मेडिसिन नहीं दें तो पेशेंट बहुत लंबे समय तक खांसता रहता है और पेशेंट को बहुत ज़्यादा परेशानी आती है। तो ऐसी स्थिति में आप ड्रोसेरा का यूज़ कर सकते हैं। ड्रोसेरा बहुत ही ज़्यादा अच्छी मेडिसिन है और ड्राई कफ के लिए स्पेशली बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक मेडिसिन है। तो अगर किसी पेशेंट को ड्राई कफ है, रात के समय में उस मरीज को खांसी बढ़ जाती है, तो ऐसी स्थिति में ड्रोसेरा हम ले सकते हैं। ड्रोसेरा बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल मेडिसिन है। इसके बाद अगर हम बात करें हिपरसल्फ के बारे में, तो हिपरसल्फ भी जिस मरीज को सॉर थ्रोट की प्रॉब्लम होती है, बार बार उसको बलगम बाहर निकालने की ज़रूरत पड़ती है, पेशेंट को बुखार आ जाता है, फीवर हो जाता है, पेशेंट को बहुत ज़्यादा थकान मरीज को लगने लगती है, या चेस्ट कंजेशन उस मरीज़ को हो जाता है, उस मरीज़ को बलगम जब वो बाहर निकालता है जो बहुत ही लार्ज अमाउंट में उसको बलगम निकलता है, तो ऐसी स्थिति में आप हिपरसल्फ का भी उपयोग कर सकते हैं। हिपरसल्फ भी क्रूप के पेशेंट्स में भी बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा दिया जाता है। क्रैकलिक साउंड्स पेशेंट्स को आते हैं तब भी हिपरसल्फ का यूज़ किया जाता है। और हिपरसल्फ जो लंग्स की काफ़ी सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स होती हैं, काफ़ी सारे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो लंग्स से रिलेटेड है, उसमें हिपरसल्फ का यूज़ किया जाता है। तो हिपरसल्फ और ड्रोसेरा दोनों मेडिसिन्स को आप इजी तरीके से ले सकते हैं। कैसे लेना चाहिए, अगर हम बात करें कि दोनों मेडिसिन को एक साथ ले सकते हैं या नहीं, यस बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको 1 घंटे का अंतर रखना है। कि ध्यान रहे कि अगर ड्रोसेरा आप अभी सुबह 8 बजे ले रहे हैं तो आपको हिपरसल्फ जो है वो कम से कम 10 बजे या 10 बजे के बाद आपको लेनी चाहिए। तो ड्रोसेरा जो मेडिसिन होता है वो खांसी के पेशेंट्स को, मैं आपको फिर से रिपीट करूंगा, अगर किसी को सूखी खांसी है, रात के समय में उसका सिम्टम्स बढ़ जाता है और अभी सर्दी का सीज़न है, इसमें मरीज को ज़्यादातर ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको रात के समय में खांसी
होती है और दिन के समय में उनको कोई भी खांसी नहीं होती है, तो ड्रोसेरा बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। 200 पोटेंसी में 4 बूंदें सुबह, 4 बूंदें दोपहर एंड 4 बूंदें शाम को पेशेंट अगर लेता है तो उस मरीज को जितनी भी खांसी की प्रॉब्लम हो रही है रात में आसानी से उसे हम ठीक कर सकते हैं। हिपोसल्फ की बात करें तो हिपोसल्फ अगर किसी पेशेंट को बहुत ज़्यादा गले में सॉर थ्रोट हो रहा है, खराश हो रही है पेशेंट को, बहुत ज़्यादा उसको एक्सपेक्टोरेंट निकालने के बाद बहुत ज़्यादा बलगम निकलता है, तो ऐसी स्थिति में आप हिपोसल्फ का यूज़ कर सकते हैं। हिपोसल्फ ही बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल मेडिसिन है। हिपोसल्फ जो मेडिसिन होता है इसका यूज़ कैसे करना चाहिए, हिपोसल्फ की अगर हम बात करें तो आपको क्या 10 बूंदें सुबह 10 शाम को, जो जिनकी उम्र 25 साल से ज़्यादा है उन पेशेंट्स को 10-10 बूंदें लेनी है, और जिनकी उम्र 10 से 25 साल की उम्र है उन पेशेंट्स को 10 बूंद सुबह 10 बूंद शाम को देना चाहिए। आधे कप गुनगुने पानी में बहुत अच्छे इफ़ेक्ट्स उन पेशेंट्स को मिलेंगे और अच्छे तरीके से आप गले की समस्या, गले में जो खिचखिच हो रही है आपको, गले में जो बलगम इकट्ठा हो रहा है, जो आपको खराश हो रही है, आप उससे आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। हमें आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप हमें फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, आप हमें ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, आप हमें हमारे ब्लॉग पर फॉलो कर सकते हैं। हमने लिंक सारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। मेडिसिन के नाम भी हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं, आप आसानी से पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं कौन से मेडिसिन हैं और आप इजी तरीके से इनका फ़ायदा ले सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा और आपसे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे। नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे, जय हिंद।